थागो वाटरफॉल, ये देखिए झरना थागो वाटरफॉल कितना खूबसूरत लग रहा है। देखिए मेंबर्स, कितना बढ़िया लग रहा है। पानी गिर रहा है यहाँ पे। वाटरफॉल, थागो वाटरफॉल लुकिंग फैंटास्टिक। कोई भी आके एंजॉय कर सकता है, बढ़िया है देखने के लिए। मेंबर्स, यहाँ देखो कितना बढ़िया वाटरफॉल हो रहा है। और उसके बाद हमारा रोबी, हम दोनों यहाँ देख रहा है रास्ता। ये नाउ यू कैन सी हाउ दिस रोड हैज़ बीन डैमेज्ड बाय दिस waterfall streams. You can see this is so badly damaged. We can go this by by this hillside we can do, लेकिन बहुत तकलीफ है यार, रास्ता यहाँ बंद हो गया। नेक्स्ट टाइम वी हैव टू कलेक्ट पान एंड और करना। देखिए वाटरफॉल आप देख रहे हैं यहाँ में कितना बढ़िया। इसके बाद हम यहाँ से जा सकते हैं, बट देन यू कैन सी द वाटरफॉल देयर। व्हाट ए लवली वाटरफॉल, वेरी नाइस वाटरफॉल। यस, अपना यादों को ताज़ा कीजिए झरना के बारे में, ये वाटरफॉल के बारे में। एंजॉय इट एंड दिस साइड रोड is almost eroded like